Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, we bless your name. Lord, we praise your name this evening, Lord. We come into your presence through the blood of the Lamb, Lord. And we bless your name, Yahusha HaMashiach. We bless the blessed name of our Father, Hashem Yahuwah Elohim El Shaddai El Elyon. We bless the name of our blessed Father, Hashem Yahuwah. Hashem Yahuwah El Shaddai Elohim El Elyon. We bless your name, for you are Yahuwah Ra, Yahuwah Rapha, Yahuwah Shalom, Yahuwah Kodesh, Yahuwah Nisi, Yahuwah Mechidosh. Hallelujah. Yahuwah El Elohe Yashrael. We bless you, we praise you. Tere naam ki mahima karte hain. Lord, we bless you this evening, Lord. We pray that your spirit will move upon our hearts, Lord, that we will do what is your purpose for this evening. Lord, you will keep us from indulging into things that displease you, Lord. In Jesus' name, Lord, that your light will shine so brightly in our hearts. Lord, that your light will radiate our countenance. Lord, I pray that your wisdom that would dwell in us would lead us in your path, in your way, Lord. That we would always, Lord, press through the straight gate, and we would always walk on the narrow path. Hallelujah. Carrying your cross, Lord, daily. Hallelujah, Jesus of Nazareth. We will live a life of self-denial. And Lord, Lord, our lives will glorify you. Mera uthna baithna aur chalna tujhe bhata rahe mere jeevan mein yesu tera naam jalal pata rahe मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। ब्रदर सोहता जी, शायद आप ऑनलाइन आना चाहते हैं मेरे साथ, मैं मैसेज के बाद में आपको लूँगा ज़रूर। शायद आपने कुछ शेयर करना है, मे बी टेस्टमनी और वट एवर, सो आई विल टेक यू, लेट मी शेयर द वर्ड। हालेलुया। जिंदगी भर तेरे गीत गाता रहूं, तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। जिंदगी भर तेरे गीत गाता रहूं, तू सुनता रहे मैं सुनाता रहूं। दुनिया का नूर है ये यीशु, तू मेरी राहें सजाता रहे। मेरा उठना बैठना और चलना तुझे भाता रहे। मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। हालेलुया। खुदावंद, लॉर्ड, वी ब्लेस यू, वी थैंक यू लॉर्ड। तेरे नाम की महिमा करते हैं आज की संध्या। लॉर्ड, कंटिन्यू टू टीच अस डीप थिंग्स अबाउट सादम एंड गमोरा। वी ब्लेस यू, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। आज सुबह हम सादम एंड गमोरा पे अध्ययन कर रहे थे। बहुत अद्भुत बातें हम सीख रहे थे सादम एंड गमोरा के विषय में। मैं आपको बता रहा था अपने मैसेज के कंक्लूजन की तरफ कि हमारे पुरखे इब्राहिम ने दो गलतियां की। एक तो वो अपने संग लूत को लिए चले। गॉड नेवर वांटेड लॉट टू अकॉम्पनी इब्राहिम। गॉड कॉल्ड इब्राहिम ऑल बाय हिमसेल्फ, बट इब्राहिम टुक लॉट अलॉन्ग विद हिम। समटाइम इमोशनल बॉन्ड्स can be very deadly. You know, Lot was such a great pain for Abraham, a huge trouble. And then the second thing we find, which we meditated in the morning session,
that Abraham stopped in Haran for a really protected period of time, 2 years. God just wanted him to move on and enter into the land of promise. Lekin Abraham hamare purke Haran mein 2 saal ruke rahe aur akal aaya. Eventually wo Misr mein chale gaye aur Misr mein jaake kya galti hui unse. He ended up getting a wrong woman, not as marrying but carrying as a concubine. Misri ek lady jiska naam Hajra tha, Hagar. Aur hum jante hain Ishmael paida hua, which was not the son of promise, which was the son of compulsion. Abraham's wife wanted to help God out. She thought that the word of God is impotent and God is not able to give them son when her husband is 100 and she is 90. Lekin Parmeshwar apne vaidon ka sachcha hai. Aur Ishmael ke baad dekhiye, aaj tak Israel dukh bhog raha hai. Hallelujah. Aur hum padh rahe the ki Ibrahim ke bete Ishaq ne apne pita ki galti se sikha. Jab akal pada to woh Misr nahi gaya. Genesis 26 mein aur 26:12-14 mein, rather he sowed in famine and God prospered him and gave him 100% return. Hallelujah. To main uske second part mein aapko leke chalta hu. Ab Abraham aur Lut sang sang chale aa rahe hain. Lut jo hai original plan mein nahi tha. He was not in the original plan of God. Let me sip a little bit tea. Thank you. Lut ko Parmeshwar ne bulaya nahi. Lut ko Abraham ne bulaya. Lekin Lut Abraham ke sang rehte rehte ek dharmi vyakti avashya bana. To unka Prabhu ne unko aashishit kiya. Abraham ki wajah se Lut ko aashishit kiya. Unke janwar astronomically badh gaye. They had herds after herds of animal. Aur unke naukar chakar badh gaye. Yahan tak ki aapas mein thoda jhagda hone laga. To Abraham aur Lut, Abraham ne Lut se kaha ki aap chun lo jo land aapko chahiye. Abraham bahut dharmi vyakti hai, gentleman hai. Dusron ko chunao chunne ke liye pehle kehta hai. Aapko malum परमेश्वर के लोग हमेशा सैक्रिफाइस करते हैं, पहले दूसरों को चुनने देते हैं फिर स्वयं लेते हैं, स्वार्थ नहीं दिखाते. तो लूत ने फर्टाइल क्रेसेंट चुन लिया, जॉर्डन का इलाका, जॉर्डन सदरन जॉर्डन का इलाका जो कि डेड सी है, नीचे वाला इलाका चुन लिया. वहाँ पे बहुत पानी है, आप पढ़ेंगे वेल वाटर्ड प्लेन्स, उसे वेल वाटर्ड प्लेन्स ऑफ सदरन जॉर्डन. जो जेनेसिस चैप्टर नंबर 13 वर्स नंबर 10 में इसके विषय में हम पाते हैं. आपको मालूम आर्कियोलॉजिस्टों ने, मैंने एक रिसर्च पेपर पढ़ा जिसमें आर्कियोलॉजिस्टों ने ये रिट्रीव किया कि जो लैंड को लॉट ने उन दिनों में चुना, लूथ ने चुना, वहाँ पे 5 स्ट्रीम थी. एक तो यर्दन आ रहा है ऊपर से, यर्दन इसका नाम इसलिए पड़ा है, इसका मतलब है यारदान. दान का गोत्र बिल्कुल नॉर्थ में जाके सेटल हुआ. तो उस उनके ऊपर है हरमन पहाड़ जहाँ पे बर्फ़ गिरती है. जब वो बर्फ़ पिघलती है, 12 महीने बर्फ़ पिघलती है, वो पिघला पानी दरिया बन के निकलता है. यार दान का मतलब फ्लोइंग डाउन फ्रॉम डैन, द ट्राइब ऑफ डैन, यार दान. तो यहाँ पे यर्दन अलग जा रहा है, लेकिन 5 यहाँ पे स्ट्रीम्स बह रही थी, 5 लेक. उस लेक का पानी ज़मीन को सींचता था, बहुत उपजाऊ ज़मीन थी. तो लूत ने वो ज़मीन चुन ली. वहाँ पे पानी, मासिव क्वांटिटी में पानी था. कुछ लोग कहते हैं इट वॉज जस्ट लाइक गार्डन ऑफ ईडन, जिसमें से 4 दरिया बहते थे, यहाँ 5 बहते थे. जैसे पंजाब का मतलब होता है 5 दरियाओं की धरती. तो अगर आप सॉडम वर्ड को देखेंगे डिक्शनरी में, अगर डिक्शनरी में देखेंगे तो सॉडम का मतलब आपको मिलेगा बर्न्ट और स्कॉर्च्ड, पूरी तरह से जलाया गया. लेकिन सॉडम को लोग लेते हैं सॉडमी के लिए. सॉडम या सॉडमी का मतलब जहाँ पुरुषों के संग
गलत काम करते हैं, स्त्रियां स्त्रियों के संग गलत काम करती हैं, इसे सॉडमी कहा जाता है। लेकिन ओरिजिनल अगर आप इस वर्ड की एटमोलॉजिकल स्टडी करेंगे, आपको शब्दों का अध्ययन करना है गहराई में जाके, जब इसकी एटमोलॉजिकल स्टडी करेंगे तो आपको पता लगेगा ओरिजिनली सॉडम का मतलब होता है वैली ऑफ फील्ड्स विद फाइव स्प्रिंग्स। हालेलुया, एक वादी जहां पे खूबसूरत जमीन है, हरियाली है और पांच दरिया बहते हैं। ये था सॉडम एंड गमोरा, ट्विन सिटीज। आपको मालूम आर्कियोलॉजिस्टों ने यहां पे तीन सेमेटरीज ढूंढी हैं, डक करके नीचे तीन सेमेटरीज उन्होंने लगभग 5000 लोगों के रिमेन्स ढूंढे उसके अंदर, जो जिससे आर्कियोलॉजिस्ट लोग ये अनुमान लगाते हैं कि किसी समय यहाँ पे 15 लाख के करीब लोगों की ये पॉपुलेशन थी दो शहरों की, 15 लाख के करीब। और ये जो सिविलाइजेशन है ये 1000 साल तक जिंदा रही सिविलाइजेशन। लेकिन आर्कियोलॉजिस्टों ने ये भी ढूंढा कि सॉडम और गमोरा के अंदर एक ऐसी सिविलाइजेशन आई जो 100 साल के अंदर फना हो गई, जिसके विषय में हम जहाँ पे हम लूत को पाते हैं। अगर आप और रिसर्च करेंगे, अभी जाके उस इलाके में देखेंगे तो वहाँ पे कुछ सब्सटेंस मिलते हैं, जैसे बिटुमन कहते हैं, हमारे देश में बिटुमन कह देते हैं, जिसे लोग को बोलते हैं ना सड़कों पे डालते हैं बिटुमन, ये एक बड़ा फ्लेमेबल सब्सटेंस है जो ज़मीन में से निकल रहा है, काले रंग का, कोले की तरह होता है, आग लगती है इसको, डार्क एस्फाल्ट से बोलते हैं, डार्क एस्फाल्ट। तो उस समय लोग इसे बेचा करते थे इजिप्शियन लोगों को और सीरियन लोगों को, ब्लैक यू नो गुई टाइप सब्सटेंस, ब्लैक गुई टाइप सब्सटेंस जिसे आग लगती थी और आग काफ़ी समय तक बरकरार रहती थी। और यहाँ पे एक और सब्सटेंस निकलता है पर्पल हेई, पर्पल हेई नॉन सियाटिक एक मटीरियल है, ये अगर सूंघे ज़्यादा इंसान तो नौशियाटिक हो जाता है। और तीसरी चीज जो वहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट देख रहे हैं, आपको मालूम सॉडम और गमोरा का ये जो एरिया है ये डेड सी की सदरन साइड है और साउथ डेड सी है, और ये ज़मीन की सबसे निचली जगह है, 1500 फीट बिलो मीन सी लेवल, दिस इज़ द लोएस्ट पॉइंट ऑन द अर्थ, पृथ्वी पे सबसे गहरी जगह यही है डेड सी। इसके विषय में बहुत सी डीप स्टडी है, घंटों घंटों की, जो फिर हम करेंगे, डेड सी का क्या रोल होगा अर्मगर्डन की लड़ाई में, कैसे बदरुएं वहाँ से ट्रैवल करेंगी, वैली ऑफ द ट्रैवलर एंड द वैली ऑफ द रफाइम, रफाइम कौन है ये बहुत डीप स्टडीज़ हैं इनके, जब हम कभी फिर किसी समय, अभी साइंटिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट क्या पा रहे हैं वहाँ पे सॉडम एंड गमोरा के इलाके में, सदरन डेड सी के अंदर, वहाँ पे क्रैक मिल रहे हैं, बहुत गहरे क्रैक पृथ्वी के, और उनमें से आग निकल रही है, नीचे से आग आ रही है, वोल्केनो नहीं है वो, सबटेरेनियन फायर है। एक तो होता है वोल्केनिक इरप्शन, बट दिस इज सबटेरेनियन फायर, ज़मीन के नीचे से आग निकल रही है। बहुत सारे लोगों की रिसर्च है, कई मैंने क्रिश्चियन साइंटिस्टों की रिसर्च की किताबें पढ़ी हैं जो ये बता रहे हैं कि उसके नीचे अंडरवर्ल्ड है, जिसे हम हेल कहते हैं, हेडीज कहते हैं, लेक ऑफ फायर कहते हैं। हालेलुया, ये सबटेरेनियन फायर है, और बहुत से बाइबल स्कॉलर मानते हैं कि अंडरवर्ल्ड जो है लेक ऑफ फायर, वहाँ जाने के लिए रास्ता यहीं से जाता है, सॉडम एंड गमोरा से। जोसीफस एक फेमस हिस्टोरियन है, ज्यूइश हिस्टोरियन, यीशु मसीह का कंटेम्प्रेरी है, यीशु मसीह के समय का ये ज्यूइश हिस्टोरियन है, वो अपनी बुक में क्या लिखता है, वो लिखता है कि डेड सी के अंदर जो रिफ्ट आई है बहुत नीचे चला गया है, 1500 फीट मिनो बिलो मीन सी लेवल, ये इसलिए हुआ बिकॉज गॉड जज द ट्विन सिटीज एंड गॉड रेन्ड ब्रिमस्टोन एंड फायर, परमेश्वर ने बारिश की, ब्रिमस्टोन एंड फायर की, और इन दोनों शहरों को जज किया और नेस्तानाबूद कर दिया, इसलिए यहाँ पे एक रिफ्ट है। तो मैं आपको मैसेज देना चाहता हूँ, एंजल्स जो भेजे गए
मैं सुबह बता रहा था उनके विषय में, दो एंजल्स, उत्पत्ति की पुस्तक जेनेसिस 18:1-2, ये दो एंजल जाते हैं। इब्राहिम टेंट पे बैठा, मैंने सुबह आपको बताया, दैट इज़ द सिंबल ऑफ मेडिटेशन, एंड इब्राहिम रिकॉग्नाइजेस जीसस। जीसस इज इनसाइड, टू एंजल्स आर ऑन हिज ईदर साइड, एंड इब्राहिम ओनली बाउज डाउन टू द लॉर्ड जीसस एंड ही वर्शिप्स हिम। देन यू नो व्हाट इब्राहिम आवर फादर सेज, ही सेज यू कैंट लीव योर सर्वेंट्स हाउस अनलेस आई एंटरटेन यू विद डिलीशियस फूड। When it is noon time, Abraham rushes. He takes kind of a promise from the Lord and two angels. They sit under an oak tree. And Abraham rushes and prepares meal. Manisha Singhi ji, main accept kar leta hun Santosh Khanna ji ko. Thank you. Hallelujah. To, main abhi to kar bhi nahi paunga taki wo bhi aa jaye online. Just hang on for a second. It's not possible now. I'll do it later. तो हम क्या देखते हैं, इब्राहिम नेगोशिएटर है। ये नेगोशिएशन है इंटरसेशन, परमेश्वर के सन्मुख इंटरसीड करना। इब्राहिम बचाना चाहता है अपने भतीजे लूत को। उसे पता है कि सदोम और गोमोरा पे आग की और गंधक की बारिश होगी, ब्रिमस्टोन एंड फायर की बारिश होगी। तो वो शुरू करता है, प्रभु अगर 50 हों 40 हों 30 हों 20 हों, और इवेंचुअली कहाँ पे आता है, वो 10 पे आ जाता है। हालेलुया, कितने पे आता है, 10 पे। को मालूम क्यों 10 पे आके रुकता है, क्योंकि लूत, लूत की बीवी दो, दो उसकी बेटियाँ चार, दो उसके दामाद, चार और दो 6, और एक एक दामाद के दो दो पेरेंट्स, 6 और 4 10। लेकिन इब्राहिम को ये नहीं मालूम था कि सादोम और गोमोरा का जो कल्चर है, LGBTQ, लेस्बियन, गे, ट्रांसजेंडर, बायसेक्सुअल, हीट्रोसेक्सुअल, ऑल काइंड ऑफ सेक्सुअल परवर्जन। आज लोग, आपको मालूम आपकी मॉरल लाइफ कैसी है, आपकी स्पिरिचुअल लाइफ कैसी है, आपकी सोशल लाइफ कैसी, इस पे प्रचारक प्रचार नहीं करना चाहते। होलीनेस, प्योरिटी, वॉकिंग इन राइचियसनेस, pressing through the straight gate, treading on the narrow path, carrying the cross, denying yourself, putting your flesh on the cross, ये आप किसी प्रीचर की प्रचार में नहीं सुनोगे। मेरे जैसे कुछ ही मिलेंगे आपको। आप सुनेंगे God is going to bless you, God is going to pour out his blessing, this is going to be an exciting year, great year of September is coming, कोई prophecy कर रहा है September आ रहा है, बहुत great year, corona is kicking the back of many, these false prophets have no shame। और लोग भी हैं इनके पोस्टों को अपनी फेसबुक पे डाल रहे हैं, क्योंकि खुदा का कलाम आप नहीं जानते हो। आपको नहीं मालूम इस समय हेवन में क्या चल रहा है, इस समय यहोवा पृथ्वी पे क्या कर रहा है। आप भी उनकी डिसेप्शन का शिकार होते हो। ये कैची स्लोगन बोलने से, जुमलेबाजियां करने से कुछ नहीं होगा। उसको मालूम नहीं था इब्राहिम को कि सादम और गोमोरा के कल्चर ने लूत के दामादों का बेड़ा गर्क कर दिया है। लूत के दो दामाद थे और दामादों की पेरेंट्स थे। इब्राहिम सबकी सालवेशन के लिए यहोवा से दुआ कर चुका था, और उन 10 के कारण सदोम गोमोरा पे परमेश्वर सजा ना भेजता। अगर 10 सही होते, अगर चर्च पृथ्वी के ऊपर यहोवा के मार्गों में चले, अगर विश्वासी पवित्र जीवन जिएं, धार्मिकता का जीवन जिएं, सक्रिय मार्ग से प्रवेश करें, तंग पथ पे चलें, अगर विश्वासी उनके जीवन में परमेश्वर की आज्ञाएं जीवित हों, पवित्र आत्मा की सामर्थ्य में जिएं और पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन में चलें और यीशु मसीह की ज्योति की तरह चमकें जगत में, तो भाइयों और बहनों संसार पे कोरोना ना आता, दंड ना आता। ये इसलिए आता है क्योंकि कलीसिया अपनी जगह खड़ी नहीं है जहाँ उसे खड़े होना चाहिए। इब्राहिम को मालूम नहीं था कि उसके दामाद और उसके जो फैमिलीज हैं वो नहीं बचेंगे। वो नहीं चाहते थे सदोम के कल्चर को छोड़ना, गमोरा के कल्चर को छोड़ना। तो अगर आप पढ़ेंगे जेनेसिस 19 अध्याय के 12 से 15 में, तो हम पाते हैं कि एंजल जाते हैं, दो एंजल 19 चैप्टर में शुरू में चले जाते हैं,
और बहुत खूबसूरत एंजल है, दे लुक लाइक मैन, मनुष्यों की तरह दिखते हैं, स्वाव एलिगेंट डेबोनियर ब्यूटीफुल। और सदोम गमोरा के पुरुष क्या करते हैं, पुरुषों से संबंध बनाते हैं, तो वो क्या करते हैं, उनको मालूम नहीं है कि एंजल्स हैं। आपको मालूम, तब तक आप फरिश्ते को एंजल को नहीं पहचानोगे जब तक यहोवा आपकी आंखें ना खोले। यहोवा बिलाम के गधी की आंख खोल देता है, उसे एंजल दिखता है, लेकिन उस मूर्ख नबी को, वो मूर्ख नबी जो पैसे के नशे में अंधा है, उसे एंजल नहीं दिखता। आज के फ्रॉड और झूठे नबियों का यही हाल है, उन्हें एंजल नहीं दिख रहा जो मार्ग में खड़ा है। हालेलुया। आप पढ़ेंगे जेनेसिस 19:1-11, वो एंजल्स कैसे जाते हैं, पुरुषों के रूप में जाते हैं, और उस नगर के पुरुष आके लूत का दरवाजा तोड़ते हैं, और लूत से क्या कहते हैं, लूत से कहते हैं ये पुरुष हमें दे ताकि सो दैट वी नो देम, हम इनसे सेक्सुअल गैंग रेप करें, दैट इज व्हाट दे सेड। आपको मालूम प्रेरित पौलुस क्या लिखता है रोमियो की पत्री 1:26-32 में, जब मैनकाइंड ऐसे गिर जाती है, जब इंसानियत इस कदर पाप के गटर में गिरती है, गंदगी के गटर में गिरती है, और अहंकार से यहोवा को ऐसे अपनी फिस्ट दिखाती है, मुट्ठी दिखाती है, और यहोवा परमेश्वर को ललकारती है मैनकाइंड, और पाप में, डिबॉचरी में, लॉलेसनेस में, लस्चीवियसनेस में, सेक्सुअल इमोरालिटी में, परवर्जन में, हर तरह के गंदे कामों में जीती है मैनकाइंड, तब परमेश्वर क्या करता है, रोमियो की पत्री 1:26-32 को पढ़िएगा, वहाँ पे लिखा है गॉड टर्न्ड मैन ओवर टू अ रेप्रोबेट माइंड, गॉड गेव देम टू अ रेप्रोबेट माइंड। रेप्रोबेट माइंड का मतलब माइंड दैट इज फॉलन, माइंड दैट इज परवर्टेड, माइंड दैट इज ईवल, माइंड दैट इज फुल ऑफ ईवल। यहोवा ने उनको ऐसे गंदे मन के हवाले कर दिया, गंदे परवर्ट फॉलन गिरे हुए परवर्ट गुनाह की गंदगी में आलूदा मन के हवाले कर दिया, छोड़ दिया उन्हें। यह बहुत डेंजरस बात है जब परमेश्वर आपको त्याग देता है, व्हेन गॉड अबैंडन्स यू, यू आर डूम्ड। परमेश्वर ने उन्हें छोड़ दिया, हम ये जिक्र पाते हैं जब बाबुल का बुर्ज बन रहा था, उस समय की मैनकाइंड को छोड़ दिया, जेनेसिस चैप्टर 6 में। क्यों, क्या लिखा वहां पे लिखा है उनका मन, उत्पत्ति की पुस्तक 6 में जो मैनकाइंड रहती थी, उन लिखा है द इमेजिनेशन ऑफ देयर हार्ट वर ईवल कंटिन्यूअली, उनके दिल के विचार जवानी से गंदगी से भरे थे और वो वायलेंस से भर गए। वहां पे वर्ड है वायलेंस, हिब्रू वर्ड है हमास फॉर वायलेंस। आपको मालूम हमास एक ऑर्गेनाइजेशन है जिस जो ये चरितार्थ करती है हिब्रू वर्ड को, दैट ऑर्गेनाइजेशन इज अ वायलेंट ऑर्गेनाइजेशन, दे वॉन्ट टू डिस्ट्रॉय एनहाइलेट इज़राइल बट दे कैंट। हालेलुया, नो वन कैन इरेडिकेट इज़राइल। हालेलुया। तो इतने वाइल, इतनी गंदगी से भरे, इतने दुष्ट, इतनी बदकारी से भरे वो लोग थे कि अहंकार था पाप के लिए, घमंड में चूर चूर थे। हालेलुया। तो यहोवा ने उन्हें त्याग दिया। यहोवा त्याग देता है, एक ऐसी लिमिट आती है। मैंने एक दिन आपको मैसेज दिया था, यहोवा जिर्मिया नबी की पुस्तक 8:20 में, 7 पे पूरा मैंने आपको मैसेज दिया था, यहोवा 8:20 में कहता है इनको मैंने त्याग दिया है, अब तू खबरदार इनके लिए दुआ मत करना, इफ यू प्रे आई विल नॉट लिसन, अबैंडन्ड देम। व्हेन गॉड डज दैट, दैट्स अ वेरी स्कियरी थिंग, दैट मीन्स देयर इज नो और वेरी लिटल सालवेशन रिमेनिंग फॉर यू। इतने वाइल होते हैं लोग कि सुसमाचार उनके अंदर घुस नहीं पाता। आपको मालूम, आप उस चीज से छुड़ाए नहीं जा सकते जिस चीज को आप प्यार करते हो। अगर आप सिंध से, पाप से, बदकारी से प्यार करते हो, आपको कोई छुड़ा नहीं सकता। हालेलुया। तो सदोम और गमोरा के जो लोग हैं उनके विषय में कुछ बातें आपको बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। सदोम और गमोरा के पुरुषों को डिसर्नमेंट नहीं है। आपको मालूम, डिसर्नमेंट पवित्र आत्मा का सबसे बड़ा वरदान है।
डिसर्नमेंट का मतलब जब आपको आपकी आंखें परमेश्वर खोलता है, आपको परख मिलती है, आप पहचानते हो, काले काले में और सफ़ेद में भेद जानते हो. यू कैन डिसर्न व्हाट इज़ ब्लैक एंड व्हाट इज़ वाइट. यू नो व्हाट इज़ राइचियसनेस एंड व्हाट इज़ इनिक्विटी. यू नो व्हाट इज़ ईवल एंड व्हाट इज़ गुड. दे हैड नो डिसर्नमेंट. इब्राहिम, देखिए इब्राहिम उत्पत्ति की पुस्तक 18 अध्याय की 1-5 वचन में जब इन तीनों को देखता है, बीच में यीशु मसीह हैं, प्री इनकारनेट क्राइस्ट, जिसे हम थियोलॉजी में कहते हैं थियोफेनी. तो इब्राहिम यीशु मसीह के आगे झुक के उनकी उपासना करता है. एंजल्स भी खाना खाते हैं, जीसस भी खाते हैं, और एंजल चले जाते हैं 19 चैप्टर में सोडोम गोमोरा में लूत को बचाने. तो इब्राहिम यीशु मसीह के आगे नेगोशिएट करते हैं, इंटरसीड करते हैं, प्रार्थना करते हैं उनके लिए कि वो बच जाएं. इब्राहिम पहचानता है, लेकिन सदोम गमोरा के लोग पहचान नहीं पा रहे. आपको मालूम, जब वासना होती ना, वासना सेक्सुअलिटी, गंदगी इधर घुस जाती है, इधर घुस जाती है, इंसान को भले बुरे का भेद नहीं रहता. दूसरी चीज, सदोम और गमोरा के पुरुषों में क्या नहीं थी? दे हैड नो फियर ऑफ गॉड. जेनेसिस चैप्टर 19:4-9 अगर आप पढ़ेंगे कि वो इब्राहिम को थ्रेटन करते हैं, आके उसका डोर को नॉक करते हैं और उसे थ्रेटन करते हैं कि अगर ये पुरुष तूने हमें नहीं दिए, हम तुझे गैंग रेप करेंगे. दोज पीपल हैड नो इंटरेस्ट इन वेमेन. आपको मालूम, एंटी क्राइस्ट इज प्रोबेबली गोइंग टू बी अ गे. ही विल हैव नो इंटरेस्ट इन वेमेन. किसी समय में फिर एंटी क्राइस्ट के 12 ट्रेट्स आपको बताऊंगा, 12 बातें एंटी क्राइस्ट की. एंटी क्राइस्ट माइट बी अ हेट्रोसेक्सुअल, बायोसेक्सुअल, बट ही विल ऑब्वियसली बी ए गे काइंड ऑफ अ पर्सन. ये पृथ्वी पे बढ़ रहा. आपको मालूम, मैं कोई रिसर्च पढ़ रहा था, वो बता रही थी हमारे देश में 6-7% मर्द जो हैं वो गे हैं. 6-7% का मतलब समझते हैं आप? लगभग 7-8 करोड़ पुरुष पुरुषों के संग गलत काम करते हैं, और शायद इतनी ही स्त्रियां हैं. सदोम और गोमोरा का कल्चर हर देश में है. पहले तो सदोम और गोमोरा ट्विन सिटी थे, दो शहर थे, अब सदोम गोमोरा हर देश में है. ये आत्मा है जो लौट रही है. जैसे नूह के दिनों में था, वैसे लूत के दिनों में होगा, मसीह ने कहा. ये गंदगी, ये पाप, ये दुराचार लौटेगा जगत में. तो उस समय प्रचारक धर्मी था नूह, जो ये प्रचार करता था. आज कहाँ है नूह जैसे प्रचारक? आज तो प्रॉस्पेरिटी प्रीच कर रहे हैं. आपको डॉलर की स्टैक दिखाएंगे, डॉलर की थदियाँ लगी हुई हैं, कारें खड़ी हैं, गाड़ियाँ बंगला खड़े हैं, तो कहते हैं रिसीव करो, सितंबर में आपको मिलेगा ये. और आप जैसे बड़े जो विश्वासी कहलाते हैं अपने आप को, एमेन एमेन, आई रिसीव पापा, आई रिसीव डैडी, विच क्राफ्ट, सॉर्सरी, जादूगरी, कितने भ्रष्ट हैं ये लोग जो यहोवा का वचन नहीं जानते कि यहोवा के मार्ग क्या हैं, यहोवा की विधियाँ क्या हैं. आपको मालूम बदरुओं का मतलब क्या होता है? बदरू के नाम का दुष्टात्माओं को बाइबल में डायमोनियन ग्रीक वर्ड है. डायमोनियन, दिया का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट, मोनियन फॉर्चून, पैसा बांटना, दौलत बांटना, फॉर्चून बांटना. ये है बदरुओं की तलीम. ये बाइबल की शिक्षा नहीं है, सच्ची तलीम नहीं है. ये सुन रहे हो आप, कान खोल के सुन लीजिए. आप सभी ऐसे पोस्टें डालते हो अपनी फेसबुक पे, ऐसे झूठे नबी, झूठे पापा, झूठे प्रेरितों के पीछे जाते हो आप. सुन लो ध्यान से यहोवा का सच्चा वचन. इनके अंदर फियर ऑफ गॉड नहीं था, दे नेवर फियर गॉड. ये लूत को थ्रेटन करते हैं, विल कम एंड हैव गैंग रेप विद यू. आज मनुष्य जाति में फियर ऑफ गॉड नहीं है. तीसरी चीज, सदोम और गोमोरा के पुरुषों में क्या नहीं थी? उनकी थिंकिंग करप्ट थी. यही लूत नू के दिनों में था. वहाँ पे लिखा, दी इमेजिनेशन ऑफ देयर हार्ट वाज ईवल कंटिन्यूअली. आपको मालूम, आपका हार्ट रीजन करता है, हार्ट करता है रीजन, माइंड नहीं करता. बाइबल में लिखा, एज अ मैन थिंकेथ इन हिज हार्ट, द रियल रैशनल थिंकिंग हैपन्स इन द हार्ट. एज अ मैन थिंकेथ इन हिज हार्ट, सो इज ही. हालेलुया. ये करप्ट थे, इनकी थिंकिंग करप्ट थी. और क्या कहते थे? डोंट जज अस. आज सुनते हो ना आप ये मैसेज बहुत क्रिश्चियन सर्कल में, जज नॉट लेस्ट यू बी जज्ड. मेरे जैसे प्रचारकों को बोलते हैं जज करने वाले. जज नॉट, डोंट जज, हु आर यू टू जज अस.
जब सच्चा प्रचार किया जाता है ना कलाम का, तो ये टैग लगाते हैं कि ये रिलीजियस नट्स हैं, ये ऑर्थोडॉक्स हैं, ये जज कर रहे हैं। ब्रदर रमन खान, शिडीम इज अ वर्ड इन हिब्रू एंड डायमोनियन इज अ वर्ड इन ग्रीक। शिडीम, रफाइम, ये बहुत वर्ड हैं ब्रदर, एक नहीं है डीमंस की, फॉलन एंजल्स की, बदरुओं की कैटेगरीज, देर आर डिफरेंट वर्ड्स इन हिब्रू। तो ब्रदर बहुत कुछ है ढूंढने के लिए, ये तो जिंदगी का सौदा है। थोड़ा सा जान के ही हम नहीं समझ सकते कि हम बड़े स्कॉलर बन गए हैं, ये तो प्रतिदिन प्रतिदिन खोजते ही जाना है इसमें। शिडीम्स भी डीमन है और बहुत कैटेगरीज हैं, देयर आर 2 dozen डिफरेंट नेम्स इन हिब्रू, लेकिन ग्रीक वर्ड है डायमोनियन, एक ही वर्ड है डीमन अर्थात डायमोनियन। तो हम कंटिन्यू करें जहां हम चल रहे हैं। ये कहते हैं डोंट जज अस, जब आप सच्चे कलाम को प्रचार करोगे तो लोग आपको कहेंगे डोंट जज। अच्छा, मैं आपको जज नहीं करता, ठीक है, आई एम नॉट जजिंग यू, लेकिन मैं आपके फल तो देख लूं, अपनी टोकरी तो दिखाइए फलों की। ये तो कहता है ना प्रभु, जीसस कहता है यू विल नो अ ट्री बाय द फ्रूट दे बेयर। क्या फल पैदा कर रहे हो आप अपने जीवन से? आपके जीवन में होलीनेस है, राइचियसनेस है, प्योरिटी है, काइंडनेस है, सेल्फ कंट्रोल है? बताइए, सेल्फ कंट्रोल है? सेल्फ कंट्रोल है? ग्लटनी तो नहीं? रोटी के, भोजन के, गोश्त खाने के गुलाम तो नहीं हो? बताइए, फास्टिंग कर सकते हो 40 days, 7 days, 3 days? कैन यू जस्ट गो अगेंस्ट द एपेटाइट ऑफ योर फ्लैश? गलतियों की पत्री 5:22-23 वचन में लिखा है फल क्या है पवित्र आत्मा के। कैसे पहचानोगे ट्री को? फल से, गिफ्ट से नहीं। लोग पादरियों के पीछे लगते हैं गिफ्ट के कारण, जी चंगाई का वरदान है, जी भविष्यवाणी का वरदान है, जी करो जी मेरे लिए भविष्यवाणी। जैसे बेजान दारू वाला है ना, आपको बता देगा, प्रिडिक्ट कर देगा हाथ देख के फ्यूचर, ऐसे हैं कई पादरी। फ्रूट, फ्रूट है या बैरननेस है? पवित्र आत्मा के फल लगे हैं या अकाल पड़ा हुआ है? भाइयों और बहनों, भक्ति कीजिए, सिर्फ ज्ञान की तरफ मत दौड़िए, यह डेंजरस पाथ है। आपका ये हेड बढ़ जाए और आपकी स्पिरिट ना बढ़े, ये बहुत डेंजरस है। ये भला है कि आपको ज्यादा ज्ञान ना हो, लेकिन आपके अंदर भक्ति, आराधना, प्रार्थना, उपवास, पवित्रताई, राइचियसनेस, होलीनेस, ये वर्च्यू हो, दैट इज बेटर देन टू जस्ट ग्रो योर हेड। हालेलुया। तो प्रभु ने कहा है कि ट्री को पहचानो उसके फल से। प्रेरित पौलुस कहता है भविष्यवाणियों को जज करो। कोई भविष्यवाणी करता है, जज करो उसे कि ये, उसे भविष्यवाणी को परमेश्वर के कलाम के साथ ऐसे रखो, मैच करो, लाइन अप करो विद द वर्ड ऑफ गॉड, कि परमेश्वर के कलाम से मेल खा रही है ये भविष्यवाणी। आ रहा हूँ, तेरे घर में काले रंग का गेट है, किचन है, फलाना है, ढिमका है, तेरे को ये देने जा रहा प्रभु, तेरे को वो देने जा रहा रियस, ये कलाम से मेल खाती हैं ये। आजकल रैंडम भविष्यवाणी होती हैं फेसबुक पे, जो आमीन लिखेगा उसको ये बरकत मिलने जा रही है, फिर फोटो होती डॉलरों की, पाउंडों की, गाड़ियों की। कहाँ जा रहे हो आप मेरे भाई? कौन सी बाइबल पढ़ रहे हो? कौन से परमेश्वर की शरण में आए हो आप? जादूगरी वाले या इसराइल के जीवित परमेश्वर की शरण में आए हो? पहला यूहन्ना 4:1-4 में प्रेरित यूहन्ना कहता है आत्माओं को परखो, टेस्ट द स्पिरिट्स, मेक डिसर्नमेंट, मेक जजमेंट, बट डोंट जज एनीबॉडी अनराइचियसली, जज इन द लाइट ऑफ गॉड्स ट्रूथ, जज इन फेयरनेस, इक्विटी, ट्रूथ, इंटेग्रिटी, राइचियसनेस। हालेलुया। आपको मालूम, ये जो लोग हैं सदोम गमोरा के, ये अपना मार्ग ले रहे थे, अपना, लोगों को अपनी मर्जी मनवाना चाहते हैं। LGBTQ के लोग, दे वॉन्ट उनके पाप लीगलाइज हों, वो ये चाहते हैं कि समाज में एक लड़का लड़के के संग रहता है, उसे आदर दो आप, उसके माँ बाप को कहते हैं इजाज़त दो, समाज आदर दे, लड़का लड़के से रह रहा, शादी कर रहा है, लड़की लड़की से शादी कर रही है, उसको आदर दो समाज, उसे कॉन्स्टिट्यूशनल वो दीजिए, राइट्स। देखिए,
सबसे पहला सेक्रेड इंस्टीट्यूशन था मैरिज, और मैरिज इज अ गॉड आइडिया। मैरिज किसी सोसाइटी की डिमांड नहीं थी, मैरिज परमेश्वर का आइडिया है। उसके ऊपर शैतान चोट कर रहा है इन दिनों में। ही वॉन्ट्स टू डिस्ट्रॉय होम, ही वॉन्ट्स टू डिस्ट्रॉय मैरिजेस। दैट इज व्हाट सैटन स्ट्रेटजी इज। हालेलुया। तो चौथी बात सदोम गमोरा के लोगों में क्या थी, वायलेंट स्पिरिट थी उनकी। वो उनके घर का डोर तोड़ने वाले थे, मारपीट करने वाले थे, झगड़ा करने वाले, करप्ट थे। आपको मालूम, जब इंसान के अंदर काम वासना की आग जलती है, काम वासना एक अवन की तरह है, फर्नेस की तरह, ये जलेगी ना जब अंदर, तो इंसान वायलेंट होगा। मैंने कई लोगों के लिए प्रार्थना की, डोमेस्टिक वायलेंस, पति अपनी पत्नी को मारता है। जब काउंसलिंग की गई तो रूट वजह क्या निकली, सेक्सुअल बातें। मैन वॉन्ट्स टू हैव हिज वे विद हिज वाइफ, वाइफ इज वाइफ डजंट वॉन्ट, तो वो उसके अंदर वासना जो है वो वायलेंस, जो सेक्सुअल एपेटाइट है वो वायलेंस में बदल जाता है और झगड़ा होता है, डोमेस्टिक वायलेंस होता है। वायलेंट थे लोग। जेनेसिस चैप्टर नंबर 6:11-13, उत्पत्ति 6:11-13 पढ़िए। वचन में लिखा है वो लोग नूह के समय वायलेंट थे, लूत वाले भी वायलेंट हैं। पृथ्वी वायलेंस से भरी थी, द अर्थ वॉज फिल्ड विद वायलेंस एंड सेक्शुअल इमोरालिटी एंड परवर्जन एंड विचक्राफ्ट एंड सॉर्सरी, हर तरह के गंदे कामों से पृथ्वी भर गई थी। हालेलुया। आपकी रूह में क्या भर रहा है, आपकी आत्मा कैसे फलों से भर रही है, आप कौन कौन से फलों से लदे हुए हो, दैट इज इंपॉर्टेंट, दैट इज इंपॉर्टेंट टू गॉड। परमेश्वर फल देखता है, परमेश्वर चाहता है। यीशु मसीह कहता है मेरे पिता की मर्जी है कि तुम बहुत सा फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे। दैट इज व्हाट गॉड वांट्स, सो मच फ्रूट एंड अबाइडिंग फ्रूट। तो फल क्या पैदा कर रहे हैं हम, स्पिरिचुअल फल। हालेलुया। तो एंजल हैं, वो मैसेज दे रहे हैं। क्या मैसेज है, उसका क्या रेलेवेंस है आज सदोम गमोरा की कहानी का, जेनेसिस चैप्टर 6 के फ्लड का। उत्पत्ति की पुस्तक 6 अध्याय में वो परमेश्वर पानी को इस्तेमाल करता है दुनिया को सजा देने के लिए, और जेनेसिस चैप्टर 19 में अग्नि को इस्तेमाल करता है। परमेश्वर पृथ्वी को इस्तेमाल करता है, परमेश्वर आकाश को इस्तेमाल करता है, परमेश्वर अग्नि को इस्तेमाल करता है, परमेश्वर पानी को इस्तेमाल करता है, परमेश्वर हवा को इस्तेमाल करता है पनिश करने के लिए। ये वेपन्स हैं यहोवा के, हथियार हैं, आंधी को हथियार बनाता है। वचन में क्या लिखा है, थंडर बोल्ट जो होते हैं, बिजलियाँ कड़कती हैं, उसे यहोवा अपना हथियार बनाता है। परमेश्वर गढ़ों को, बड़े बड़े गढ़े फेंकता है ऊपर से, उन्हें अपना हथियार बनाता है। परमेश्वर पृथ्वी को कपा देता है, पृथ्वी में भूकंप आता है, उन्हें अपना हथियार बनाता है दुष्टों को सजा देने के लिए। सुनामियाँ भेजता है, उन्हें अपना हथियार बनाता है, साइक्लोनों को हथियार बनाता है यहोवा। हालेलुया। तो एंजल क्या मैसेज देते हैं, जेनेसिस चैप्टर नंबर 19 उत्पत्ति 19:13 में कि जजमेंट आ रही है। झूठे नबियों के पीछे मत लगिए, जजमेंट आ रही है, पृथ्वी पर डार्क टाइम्स आ रहे हैं। इसमें सिल्वर लाइनिंग एक ही है कि तौबा के जीवन में जिए, प्रभु के आगे पवित्रताई में, धार्मिकता में, सच्चाई में, स्ट्रेट मार्ग, स्ट्रेट गेट से प्रवेश करना, तंग फाटक से सकरे मार्ग पे चलना, पवित्रताई के जीवन में क्रूस उठाना, अपने शरीर को क्रूस पे चढ़ाना, सेल्फ डिनायल, अपने आप के इनकारी के जीवन में जीना। हालेलुया। जजमेंट आ रही है, एंजल जाके कहते हैं वी आर गोइंग टू डिस्ट्रॉय द सिटी। हम ट्विन सिटीज को क्या करने जा रहे हैं, नेस्ता नबूद करने जा रहे हैं। दो दूतों ने कर दिया। आपको मालूम, दूसरा राजा 19:35, प्लीज़ आप कोई ना कोई बीच में मार्क करते जाया करें वर्ड। दूसरा राजा 19:35, एक धर्मी राजा है, वह यहोवा के आगे प्रार्थना करता है, क्योंकि सीरिया की फ़ौज आ गई, 200,000 फौजी हैं, इसराइल के पास फौजी हज़ारों में भी नहीं है। तो राजा खुदा के आगे दुआ करता है, दुश्मनों ने ऐसे डेरा डाला है, एक दूत भेजता है यहोवा, एक। दूसरा राजा 19:35 में पढ़िएगा, एक दूत रात को आता है, 185,000 लोगों को मार देता है, 15,000 शायद भाग गए थे,
185,000 मर जाते हैं, एक एंजल। आपको मालूम यीशु मसीह दूसरी जगह आप पढ़ेंगे 185,000 एक एंजल मारता है। एक और इंसिडेंस है सेकंड सैमुअल 24 के 1-15 में, मैंने इस पे आपको बड़ा पावरफुल 3-4 संदेश दिए हैं दाऊद के पाप के विषय में। जब दाऊद जनगणना करता है तो प्लेग आती है, एक एंजल आता है और वो 70,000 इसराइलियों को मार डालता है। कितने? 70,000। ये एंजल्स बहुत पावरफुल बीइंग है, इनके पास बहुत ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है, एंजेलिक होस्ट के पास। तो आपको मालूम यीशु मसीह क्या कहता है, मत्ती रची सुसमाचार 26 अध्याय के 52 और 53, मैथ्यूज 26:52 और 53 में क्या कहता है यीशु मसीह? यीशु मसीह कहता है कि मैं तो अभी चाहूँ तो 12 लिजियन एंजल्स आ सकते हैं, 12 लिजियन। आपको मालूम लिजियन में कितने एंजल होते हैं? 6,000। कुछ स्कॉलर बताते हैं कि 4,000 और 885 होते हैं, लेकिन जो जनरली स्कॉलर्स बिलीव करते हैं कि 6,000 होते हैं, 6,001। 6,000 एंजल का एक लिजियन होता है। और यीशु मसीह कहता है 12 लिजियन अभी भेज देगा यहोवा पिता। 12 × 6,000 = 72,000 एंजल। और एक एंजल कितने लोगों को मारता है? 185,000 एंजल को एक एंजल एक रात में मार देता है। आपको मालूम 72,000 एंजल कितने लोगों को एक रात में मार देंगे? 14 बिलियन। इस पृथ्वी पे अभी 8 बिलियन लोग हैं, जितने लोगों को एंजल मार सकते हैं एक रात में, उतने लोग अभी पृथ्वी के ऊपर नहीं हैं। हालेलुया, थैंक यू जीसस। तो भाइयों और बहनों, साडम और गोमोरा के लिए मैसेज निश्चित था कि जजमेंट आ रही है, क्योंकि 10 धर्मी नहीं मिले। प्रभु कहता है इज़ीकियल नबी की किताब में कि मैंने स्वर्ग से देखा और मैंने एक इंसान को ढूंढना चाहा जो गैप में खड़ा होकर दुआ करे, पर मुझे नहीं मिला। अगर मिलता, प्रार्थना करता, तो यहोवा कृपा कर देता। परमेश्वर को नेगोशिएटर चाहिए, प्रार्थना करने वाले, मध्यस्थ की, ताकि परमेश्वर का दंड परमेश्वर रोक सके। इंटरसेशन, सच्ची धर्मी लोगों की मध्यस्थता। परमेश्वर चाहता है, परमेश्वर कि उसके टेरिबल जो जजमेंट है उसे स्टॉप करे। सदम और गमोरा बर्बाद हो गए क्योंकि लूत के दामाद, उनको सदोम गमोरा के प्लेजर ज़्यादा प्यारे थे, वो नहीं आए। भाइयों और बहनों, जगत में फिर लूत के दिन और नूह के दिन आ चुके हैं, वही हशर होने वाला है। लेकिन प्रचारक लोग सच्चा प्रचार नहीं बताएंगे लोगों को, वो तो प्रॉस्पेरिटी और बरकतों का प्रचार बताएंगे, सच्चाई कलाम की नहीं बताएंगे। यीशु मसीह के मुंह से निकले शब्द हैं, जब लूत के दिन और नूह के दिन लौटें तब जान लेना मैं वापस आ रहा हूँ। यीशु मसीह बहुत जल्दी वापस आ रहा है भाई और बहनों। हालेलुया, अपना जीवन प्रभु को अर्पण करें, सच्चा जीवन जिए, बनावटी नहीं, दिखावटी नहीं, गुप्त पापों में भरा जीवन अगर आप जी रहे हो और बाहर से क्रिश्चियन भी दिखा रहे हो अपने आप को। बहुत सारे लोग क्रिश्चियन लोगों की कहता क्या समस्या है, वो अपने आप को बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री के संग अटैच करते हैं, बड़े बड़े पास्टरों के संग फोटो डालते हैं फेसबुक के ऊपर, उनका यीशु मसीह के संग कोई रिलेशनशिप नहीं होता। भाई और बहनों, देखें अपने जीवन को, क्या प्रभु आपके दिल में वास कर रहा है? क्या प्रभु का राज्य आपके अंदर है? आपके दिल के सिंहासन पे बैठ के, तख्त पे यीशु मसीह राज कर रहा है? क्या आपका जीवन प्रभु को भा रहा है? क्या आप यीशु मसीह की जलाली दुल्हन बन रहे हैं? क्या आपके झुर्रियाँ, दाग, धब्बे दूर हो रहे हैं? या अगर अभी इसी क्षण मेरे ये वचन देते देते यीशु मसीह आ जाए, तो क्या आप ऊपर उठाए जाओगे? अब समय ज़्यादा नहीं है, इसलिए लौटिए प्रभु के चरणों में। हालेलुया। ब्रदर सोहता जी, आप अगर कुछ कहना चाहते हैं तो मैं आपको ऐड करता हूँ, अगर आप चाहते हो कुछ कहना। हालेलुया, तो बताइए मुझे, आई विल टेक यू। हालेलुया। तो भाई और बहनों, प्रार्थना कीजिए, प्रभु के संग समय बिताइए, पवित्र जीवन जिए, पवित्र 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 जीवन। बिना पवित्रता के कोई यहोवा को नहीं देखेगा। हालेलुया। तो कल सुबह अर्ली मॉर्निंग फिर हम प्रार्थना करेंगे, तो आप जुड़ जाइएगा।
ब्रदर रमन खान जी, मतलब मुझे नहीं मालूम आप ऑनलाइन हो या चले गए हो या आपको गुस्सा लग गया। मैं ये सब शिक्षा मैंने दी है, ये शदीन सारे अलग अलग हिब्रू ग्रीक वर्ड निकाल निकाल के, फिर भी एक बार फिर ये शिक्षा हम करेंगे। परमेश्वर आप सबको बहुत आशीष दे। कल प्रभु यीशु मसीह आपको आशीष दे। सबको जय मसीह की।